अतुल सुभाष सुसाइड केस में बेंगलुरु पुलिस का बड़ा एक्शन। अतुल की पत्नी निकिता समेत 3 आरोपियों को किया गया अरेस्ट। बेंगलुरु पुलिस ने अतुल की पत्नी निकिता सिंघानिया को गुरुग्राम से किया अरेस्ट। आरोपी सास और साले को प्रयागराज से पकड़ा। पुलिस ने तीनों आरोपियों को बेंगलुरु कोर्ट में पेश किया। कोर्ट ने सभी आरोपियों को न्यायिक हिरासत में भेजा। आनंद में स्लम एरिया के अवैध निर्माण को हटाने के दौरान पुलिस पर पथराव, लाठीचार्ज कर पुलिस ने प्रदर्शनकारियों को खदेड़ा। मंदिर के अवैध निर्माण को ढहाने के दौरान भड़के लोगों ने किया पथराव। पुलिस ने एक्शन लेते हुए कई प्रदर्शनकारियों को लिया हिरासत में। महाराष्ट्र में आज फडणवीस कैबिनेट का विस्तार। नागपुर में राजभवन में शाम 4 बजे होगा शपथ ग्रहण समारोह। सूत्रों के मुताबिक करीब 30 विधायक ले सकते हैं मंत्री पद की शपथ। बीजेपी से चंद्रशेखर बावनकुले, गिरीश महाजन, चंद्रकांत पाटिल, पंकजा मुंडे, जयकुमार रावल बन सकते हैं मंत्री। शिवसेना शिंदे गुट के संजय सिरसाट, उदय सामंत, शंभूराज देसाई, गुलाबराव पाटिल बन सकते हैं मंत्री। एनसीपी अजित गुट से छगन भुजबल, अदिति तटकरे, नरहरि झिरवाल ले सकते हैं शपथ। संभल में भी आज प्रशासन का बुलडोजर कार्रवाई जारी। अवैध निर्माण पर चल रहा है निगम का बुलडोजर। संभल में कल हुआ था बुलडोजर एक्शन। कार्रवाई के दौरान प्रशासन को मिला था एक प्राचीन मंदिर का और कुआं। मंदिर को ढहाने के लिए बनाई गई दीवार को तोड़ा गया। मंदिर की निगरानी के लिए मंदिर के चारों ओर सीसीटीवी कैमरे लगाए गए। छत्तीसगढ़ के दंतेवाड़ा में मुठभेड़ में मारे गए 7 नक्सलियों के शव बरामद। 12 दिसंबर को पुलिस के साथ हुआ था एनकाउंटर। नोएडा सेक्टर 39 में क्रेडिट कार्ड को लेकर फ्रॉड करने वाले 6 लोग अरेस्ट। 28 मोबाइल, सोने चांदी के सिक्के समेत गाड़ी और एक स्कूटी बरामद। लोगों को क्रेडिट कार्ड लिमिट बढ़ाने का ऑफर देते थे गैंग के मेंबर। पुलिस ने विभिन्न धाराओं में केस दर्ज कर जांच शुरू की। त्रिची में हुई बारिश से बिगड़े हालात। कई जगहों पर जल भराव से लोग बेहाल। तमिलनाडु के थूथुकुड़ी में भारी बारिश के बाद जगह जगह जलभराव। सड़कों पर गाड़ियों की रफ्तार हुई धीमी। देश की राजधानी दिल्ली में कड़ाके की ठंड। न्यूनतम तापमान 7 डिग्री सेल्सियस तक पहुंचा। कई इलाकों में छाया कोहरा। दिल्ली में शीतलहर जारी। इंडिया गेट के इलाके में आसमान में हल्की धुंध छाई। जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में जमा देने वाली ठंड। न्यूनतम तापमान -5 और अधिकतम तापमान 9 डिग्री सेल्सियस तक पहुंचा। आसमान में छाया घना कोहरा। जम्मू कश्मीर के राजौरी में भारी बर्फबारी। सड़कों पर बिछी बर्फ की सफेद चादर। यातायात सुगम बनाने के लिए हटाई जा रही है बर्फ।